हेलो दोस्तों, मैं ऋषभ दुबे। आज की वीडियो में आपको एक ऐसी बिल्डिंग के बारे में बताने जा रहा हूं जिसको देखकर आप अपनी आंखों पे बिलीव नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग चीज़ें लाता रहता हूँ। चलो वीडियो को देख लेते हैं। दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि ये कहीं नहीं बल्कि ये दिल्ली के लाल किले पर डालमिया ग्रुप द्वारा किया गया साउंड और लाइट का एक अद्भुत प्रेजेंटेशन है। दोस्तों, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, सी यू इन नेक्स्ट वीडियो।